एक मिस्टेक्स बिगिनर्स ये भी करते हैं, जब रैम और स्टोरेज सेलेक्ट करने की बारी आती है तो उसमें भी वो बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाते, बस जितना जीबी का चाहिए होता है उतना जीबी सेलेक्ट करके ले लेते हैं। ना कोई ब्रांड देखते हैं, ना स्पीड देखते हैं, ना परफॉर्मेंस देखते हैं, और ना ही वेरिएंट देखते हैं। एसएसडी में भी कई सारे वेरिएंट्स आते हैं, रैम में भी कई सारे वेरिएंट्स आते हैं, ब्रांड्स आते हैं और स्पीड्स आते हैं। इन सभी को देखते नहीं और डायरेक्टली ले लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपको पीसी में रैम लेना है तो 8 GB का रैम इंस्टॉल करा लेते हैं। 8 GB में भी कई सारे वेरिएंट्स आते हैं, DDR3 होता है, DDR4 होता है, DDR5 होता है, कई सारे वेरिएंट के रैम आते हैं, कई सारे ब्रांड्स के रैम आते हैं, मेगा हर्ट्ज के रैम आते हैं। तो इसका थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होना चाहिए कि आपके पीसी में आपके नीड रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कौन सा रैम बेस्ट है। ये मिस्टेक्स भी बिगिनर्स कर देते हैं, तो ये आपको नहीं करना।